नहीं, आई डू एससी है बिकॉज उसमें थोड़ा सा अलग है। ओके, आई विल एससी है 3400H, सो वी विल डू द टाइमिंग डायग्राम फॉर दिस। तो कैन यू एंटर, व्हाट इज द, व्हाट शुड बी द टाइमिंग डायग्राम, व्हाट इज दिस इंस्ट्रक्शन, प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, दिस इज द मे बी एग्जाम में ये आता है, ये सब एस टी आई डी आई इन आउट ये सब आता है, ठीक है। सो इट इज वेरी मच सिमिलर टू योर आउट इंस्ट्रक्शन, आउट 30H। तो ये दोनों में क्या डिफरेंस है मुझे बता पाए या कोई, एनी वन कैन टेल व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दिस इंस्ट्रक्शन एस टी आई एंड आउट। तो स्टोर कर रहा है एक एक्युमुलेटर में, ठीक है, होगा क्या, व्हाट इज 3400 में जो भी है वो 3400। कुछ एड्रेस इज इक्वल टू 30, ठीक है। अभी तक आप ध्यान रखिए आईओ डिवाइस जो है उसका एड्रेस 8 बिट का होता है, 00 से लेके 8F तक, कभी कभी 16 बिट होता है, कब 16 होता है मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है। सो यू टेक द, दिस इज द थिंग इज हैपनिंग, ओके। सो वी विल डू ओके and again I will write 00, again I will write 34. This is the lower address byte I will write, this is the upper address byte. ये तीन address, तीन memory location चाहिए to store the STA instruction. Okay, after you have written this in the memory location, let the address of the memory location is 8099. Then what will happen to this one? Sorry, 09 कर दीजिए, F009, then it will be F00A, F00B. ओके, ये तीन लोकेशन है, तीन लोकेशन पे ये मेरा तीन जो बाइट है STA का, it was stored. After that, you press the execution button in the microprocessor. If you press the execution button, microprocessor क्या करेगा? पहले इस अपकोड को फेच करेगा, व्हेन इट विल डू द अपकोड फेच, सो हाउ मेनी टी स्टेट इज रिक्वायर्ड, इट इज रिक्वायर्ड 4 टी स्टेट, 4 टी स्टेट, हां व्हाई 4 टी स्टेट रिक्वायर्ड, 1 टी स्टेट फॉर आइडेंटिफिकेशन ऑफ द एड्रेस, 1 टी स्टेट, देन डाटा ट्रांसफर ऑफ ब्रिंगिंग 32 इनसाइड द इंस्ट्रक्शन रजिस्टर, इट इज रिक्वायर्ड 2 टी स्टेट, अनदर 1 टी स्टेट इज रिक्वायर्ड टू डिकोड दैट, ओके। So during the opcode fetch, the decoding will happen. So once it will decode that 32, what it will come to know, that microprocessor will come to know that there is an address is available, 16 bit address is available next to the two memory locations, lower byte पहले है, upper byte उसके बाद में है, वो address को read करना है, फिर read करने के बाद the content of accumulator to be stored in that particular address. इतना बात आपको विद इन 1 टी स्टेट डिसाइड हो जाएगा। तो उसके बाद क्या करेगा माइक्रो प्रोसेसर, अगेन विल रीड दिस एड्रेस, देन इट विल रीड दिस एड्रेस, मींस मेमोरी मेमोरी ये होगा, टिल नाउ यू आर गेटिंग टू थिंग्स, वन अपकोड फेज के बाद दो मेमोरी रीड होगा, इतना तो पता हो गया है। यस सर,
Hello? Yes. So now, once upload phase is there, can you able to listen to me? Yes, sir. Okay. One upload phase after that, hello? Sir, could you turn off your mic, sir? Your voice is cracking. मैं वीडियो ऑफ कर देता हूँ. हाँ, मैं वीडियो ऑफ कर देने से अच्छा है. यहाँ ठीक है. सो नाउ प्लीज लिसन. फर्स्ट मशीन साइकिल विल बी योर ऑपकोड फेज. वंस दिस ऑपकोड फेज इज कंप्लीट, यू हैव टू गो फॉर योर reading the address of the two consecutive memory locations, memory read and memory read. दो ये दोनों memory read होने के बाद आपको क्या है, एक next address है जो है 3400, उसमें microprocessor को accumulator का content को यहाँ रखना है. तो it is a memory write. तो after the your course of the execution will be complete. So how many times the microprocessor will touch the memory? First, it will touch the memory for upcode, then for lower byte of address, then for upper byte of address, then to storing that in the particular location. So, four times the microprocessor access the memory. So, it is required four machine cycles. So, what are the four machine cycles? Please tell me. So, to do that STA 3400, first will be upcode phase, then another memory read, then two memory read, then it will be memory write. So any doubt is there within this? No sir. So how many T strategies is required? 4 T strategies. It can be 3, it can be 3, it can be 3. Okay. So that means why it is 4? The decoding part is there. That is for that particular purpose. Decode kiska hoga? Upcode ka decode hoga. Yes. So once you are doing the decoding of the upcode, then it requires another extra T state. Okay. So how many total T state is required? 13 T state is required. Clear. So STA instruction ke liye 13 T state. If somebody will ask, what is the time required to execute this instruction, can anyone tell? What is the time required to execute this STA instruction? One T state is equal to 1 by F. So 13 T state is equal to 13 into 1 by F. So this is the time required to execute this particular instruction. Getting my point? Okay. So now we'll draw the So now we will draw the timing diagram for the STA instruction. Okay. Okay. Yes. What you have to do upload T1, T2, T3, T4. Then up to it will be T13. मैं देखता हूँ स्लाइड में है तो ओके. सो व्हाट इज द फर्स्ट सिग्नल यू हैव टू शो इन द टी स्टेट. सो व्हाट इज द फर्स्ट सिग्नल वी हैव टू शो इन द टाइमिंग डायग्राम. What is the first signal? पहला सिग्नल क्या दिखाते हैं? A8 to A15 higher order address. Okay. So when it is higher order address, so it will remain for higher order address. उसके लिए कोई दिक्कत नहीं. It will remain throughout the process of the upcode phase. ठीक है. So then it will come for the lower order address. In the T1 state, it will act as an address bus. Then for the next two state, it will act as a data bus. So it will be A0 to A7 here, then B0 to D7 here. Okay. So can anyone tell what is the content of this? If I have written there address is equal to F009, then this content will be F0 and this content will be 09.
this content will be 32 bit. एग्जाम में पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शन दिया गया है तो ये वैल्यू आपको केयरफुली लिखना पड़ेगा. मान लीजिए आपने इंस्ट्रक्शन लिखा है STA 3400, ओके. सो STA कहां पे किस एड्रेस पे लिखा है? F009. सो हायर लेवल एड्रेस विल बी F0, लोअर लेवल एड्रेस विल बी 09 एंड हेक्स कोड ऑफ STA इफ यू नो यू राइट अदरवाइज यू रोट STA हेक्स कोड विल बी अवेलेबल इन दिस मैप. Then in T4 state the decode will be there. ये decode होगा यहाँ. उसके बाद read कहाँ से start होगा? ये दो cycle पे read होगा. Read. Okay. Write क्या होगा? Write तो नहीं हो रहा है. It will be remain high. Right. Then IO oblique ember, whether it is a memory or IO operation, it is a memory operation, so it will remain high. No. और यहाँ पे S1 is equal to 1, S0 is equal to 1. ये हो जाएगा opcode fetch. Okay. So you can draw for memory read, दो memory read draw करना है, एक memory write draw करना है. तो क्या फर्क पड़ेगा? मान लीजिए अभी ये upward fetch draw हो गया. Yes sir. So now I will draw separately that by next I will draw the memory fast memory read. Okay. So now I will write memory read cycle. How many cycle? T1, T2. T3 will be there. Okay. So, what will happen to A0 to A, sorry, A8 to A15? क्या होगा इसमें? What will be the content here? In the first memory read, what will be the address here? I have a, if the starting address is F009, what will be the content here? Same content F0. Then what will happen to the A0 to A7, because this during T1 state, it will act as an A0 to A7, the content will be 0A, because if it is starting address, the next reading will be at 00A. So it will be 0. Then what will be the content here? This content will be up to T state, it will be like this, and it will be read, the what it will read? So it will read, during this, the lower order address 00. If it is STA, STA 3400, first 00 will be read. Okay. Uske baad kya hoga? Then, as it is read operation, these two cycle read operation will be there. Okay. Then write operation, it will remain high. And again, it is a memory operation. So throughout this, it will be, this will be read, this is write, and this is IO oblique ember. Okay, so only change will be there in upward fetch. Ye jo S1 S0 kya tha, dono 11 tha. Yahan pe kya ho jayega? 10. So S1 will be 1, S0 will be 0. That you just write there. Is it ye status signal se check kar lijiye. Status signal table aapke book mein hoga ya notes mein hoga, kahin pe hoga, you check that one. कुछ डाउट है तो पूछिए, अदरवाइज वी विल गो फॉर द नेक्स्ट. एनी डाउट किसी को भी? सो ये सेकंड पार्ट किसके लिए था? मेमोरी रीड एंड राइट के लिए था ना? ये सेकंड पार्ट जो हम कर रहे हैं. यस सर. मतलब ये टोटल प्रोसेस ऐसा पहला वाला अपकोड फेच के लिए हमने टाइमिंग डायग्राम बनाया था उसमें वो सॉन्ग आ गया, बट ये चीज मैं कंफ्यूज हो गया किसके लिए हुआ. ये चीज मैं कंफ्यूज हो गया. अच्छा अच्छा, ये क्या हो रहा है समझने के बाद मैं आपको बता देता हूँ क्या चीज के लिए हम कर रहे हैं. प्लीज लुक अप हियर. सो व्हेन यू आर राइटिंग एसपीए 3400, सो यू एट एड्रेस 8009 यू हैव रिटन एसपीए. Then F00A, you have write 00,
then A00B you have written 3-4. Okay. So after the opcode fetch kya kiya, opcode fetch of 4T state, it will bring this SCA inside the microprocessor and do the decoding part. ये हो गया जो पहले आपको दिखाया था opcode fetch of 4T state. Yes. जब दूसरा ड्रॉइंग किया था, it is to read the lower order address of what it is written here. क्योंकि वहाँ पे डिकोड करेंगे तो आपको पता चलेगा भाई नीचे दो एड्रेस, नीचे दो लोकेशन पे जो एड्रेस अवेलेबल है, पहला है लोअर ऑर्डर एड्रेस, दूसरा है हायर ऑर्डर एड्रेस. तो इसको माइक्रो प्रोसेसर के अंदर लाने के लिए यू हैव टू डू ए मेमोरी रीड मशीन साइकिल. तो अभी जो तीन साइकिल दिखाए वो मेमोरी रीड के लिए, उसके बाद और एक बार सेम थिंग होगा, बट ओनली थिंग विल बी चेंज अ लिटिल बिट चेंज इन दिस एड्रेस, और कुछ चेंज नहीं होगा, इट विल बी अ मेमोरी साइकिल. ओके, उसके बाद एक राइट साइकिल होगा. अब समझ में आया? यस सर. ओके, सो आफ्टर द सेकंड मेमोरी रीड, नाउ इफ यू गो फॉर द थर्ड मेमोरी रीड, सो थर्ड मेमोरी रीड T1, T2, T3, थर्ड मेमोरी रीड में क्या होगा, जो पहला एड्रेस होगा इट विल बी F0, देन द लोअर ऑर्डर एड्रेस ऑफ वन T1 डायरेक्शन इट विल बी 0A था, 0B हो जाएगा, और डाटा उसमें क्या था, लोअर ऑर्डर एड्रेस 00 था, नाउ यहां 34 हो जाएगा. द ओनली थिंग यू हैव टू मेक इन द सेकंड मेमोरी रीड. ठीक है, सर जब हम सब टाइमिंग डायग्राम सारे एक साथ बनाने, जैसे कि सर ये वाला टाइमिंग आएगा अराउंड T7 के बाद, हां T8 के बाद आएगा, T8 से बनाना पड़ेगा ना, एक ही टेबल बनाना है, दूसरा टेबल बनाना ये होगा T8 T9 T10 सॉरी 4 5 6 7 8 9 10. हां यस सर. या तो फिर नीचे नीचे कर सकते हैं, दैट इज अप टू यू. ओके, सो व्हाट विल बी द लास्ट वन. ये अब जो पहला अपकोड फेज के बाद दो रीड हुआ तो क्या हो गया उसमें, नाउ यू आर एबल टू रीड द डाटा अवेलेबल, सॉरी रीड द एड्रेस वेयर यू वांट टू ट्रांसपोर्ट द डाटा. एड्रेस मिल गया जो माइक्रो प्रोसेसर को, पहले एससीए को फेज किया, उसको डिकोड किया, फिर उसके बाद उसने क्या किया कि दोनों जो एड्रेस अवेलेबल था लोअर बाइट अपर बाइट दोनों को ले लिया. अभी माइक्रो प्रोसेसर के पास क्या डाटा अवेलेबल है, जो डाटा भेजना है वो एड्रेस उसको मिल गया दोनों रीड के साथ. तो ऑपकोड फेच में क्या मिला, उसने एससीए को डिकोड किया एससीए को, देन अनदर मेमोरी रीड में क्या रीड किया 00, अनदर मेमोरी रीड में क्या रीड किया 34. तो अभी एससीए एससीए में क्या करना है और जो कहां करना है, जो कहां पे डाटा को लेना है, ये पता चल गया. नेक्स्ट क्या करेगा, नाउ इट विल ब्रिंग दैट एक्युमुलेटर कंटेंट टू दैट 3400 इस लोकेशन पे पहुंचा देना है. तो फॉर दैट व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू डू ए मेमोरी राइट ऑपरेशन. सो व्हेन यू डू द मेमोरी राइट ऑपरेशन, ओनली चेंज यू हैव टू मेक हियर इट विल बी T11 T12 T13. सो नाउ इन दैट केस व्हाट विल हैपन टू द एड्रेस, हायर ऑर्डर एड्रेस विल बी अगेन F0 देन the next is that lower order address will be for a 1T state, it will be equal to F00A. sorry, यहाँ पे क्या होगा ये बताइए पहले. हाँ, ये memory भी write में क्या होगा, ये गलत हो रहा था. हाँ, अब बताइए memory write में क्या होगा पहले. अच्छे से करते हैं इसको memory write को, अब बताइए. T11, T12, T13. So what is the first signal? Let it is A8 to A15. ये बताइए यहाँ पे क्या हो, व्हाट इज द कंटेंट हियर. इफ द एड्रेस इज रिटन एट F0090A0B पे लिखा है SCA 0034,
इतना ही था. अब यहाँ पे क्या कंटेंट होगा हम बता दीजिए. ये मेमोरी राइट है सर. तो इसमें एड्रेस बस के जगह डाटा बस यूज होगा ना सर. क्यों एक भाई आपको एड्रेस बस तो चाहिए ना. यहाँ ये राइट ऑपरेशन होगा क्या ये मुझे बताइए. व्हाट विल हैपन टू दिस राइट ऑपरेशन. ये जो लास्ट ऑपरेशन है उसमें होगा क्या. व्हाट Okay, so identify that location. Then, when it will be come for D0 to D7, it will be 0-0. That is my point. उसके बाद जो data जाएगा, it will be the content of accumulated. Data will be the content of accumulated. That is my point. So, this data will move, the content of accumulated will move. Okay, उसके बाद only the change you have to take here, आप जो राइट रीड कर रहे थे यहाँ पे राइट ऑपरेशन होगा. दैट्स डब्ल्यू आर. सो डब्ल्यू आर क्या होगा फिर ये दोनों टी सेट में लो रहा है राइट और रीड जो होगा वो हाई रहेगा. बाकी सब आप देख लीजिए. ओके ठीक है. सर इसका एक और एग्जांपल हो सकता है सर. हाँ मैं अभी दिखा रही हूँ जो दिया है था उसमें. आपको एक एग्जांपल अभी आपको बताता हूँ. Can you see this note which I have already checked out? Yes. Okay. So this is okay. So please take carefully listen. यहाँ पे we have to execute this STA instruction STAF650. This is the STA instruction. कहाँ पे लिखा है? Memory location F000 पे लिखा है. Starting address of this instruction is F000. To store this ST address, we require three locations, F000, F001, F002. क्या क्या स्टोर होगा? पहले 32 hex code of STA, then the 50, the lower byte of the address where the data will transfer, then higher byte F6 will be load here. Okay? So what your microprocessor will do? Microprocessor will fetch this 32 first, यहाँ पे जाएगा, 32 को लेके आएगा अंदर. ठीक है? 32 को लेके आने के बाद वो क्या करेगा? मैं जो उसको डिकोड करेगा दैट इज कॉल्ड योर ऑपकोड फेच. फेच साइकिल ऑपकोड फेच. ये एक लिखा है दैट इज ऑपकोड फेच. आर यू गेटिंग. देन इसके बाद आपको ये 50 को रीड करना होगा लोअर ऑर्डर एड्रेस जो लिखा है नेक्स्ट एड्रेस पे F001 पे. उसको रीड किया अंदर लाया फिर और एक रीड किया F6 को लाया. मतलब अभी माइक्रोप्रोसेसर को पता चल गया कि उसको एससी ऑपरेशन करना है स्टोर द कंटेनर एक्युमुलेटर विद दिस एड्रेस F650. तो उसके बाद क्या करेगा वो पहले सर्च करेगा F650 कहाँ पे है मेमोरी लोकेशन पे. उसके बाद वो ये डाटा को ये जो 78 है इनसाइड द एक्युमुलेटर उसको लेकर यहाँ पटक देगा. तो एक फेच ऑपरेशन होगा रीड दो रीड होगा फिर राइट होगा. अब क्लियर हुआ पिक्चर. ठीक है. अब देखिएगा उसका जो टाइमिंग डायग्राम कैसा है. प्लीज लुक एट हियर टाइमिंग डायग्राम. ये T1 T2 T3 T4 फोर क्लॉक साइकिल फॉर ऑपकोड फेच. यहाँ पे एड्रेस क्या है हायर ऑर्डर एड्रेस क्या है F0. देखिए एड्रेस कहाँ पे आपने ये जो STA लिखा है STA इज रिटन एट F000. ठीक है. सो द हायर ऑर्डर एड्रेस विल बी F0 लोअर ऑर्डर एड्रेस विल बी 00. So, जो उसके बाद जब उस टाइम ए क्या होगा हाई रहेगा फर्स्ट क्लॉक साइकिल में क्योंकि मुझे जो मल्टीप्लेक्स एड्रेस डाटा है उसको एड्रेस की तरह काम करना है.
उसके बाद इसको लो करना है क्योंकि इसको मैं डाटा बस की तरह यूज करूंगा। आइडेंटिफिकेशन हो गया तो डाटा बस का काम खत्म, सॉरी एड्रेस बस का काम खत्म। तो डाटा बस क्या लगा 32, व्हाट इज 32 प्लीज कट हियर, 32 इज द हेक्स कोड ऑफ व्हाट इट इज रिटन एट दिस मेमोरी एड्रेस, दैट इज द हेक्स कोड ऑफ एसटीए गेटिंग। सो ये 32 अंदर आ गया, 32 आने के बाद क्या होगा, नाउ यू हैव टू डू फॉर आईओ ऑब्लिक एम्बर, ये क्या है, मैं आईओ ऑब्लिक एम्बर ऑब्लिक जीरो बिकॉज यू आर डूइंग द मेमोरी every time you are accessing the memory it will be low, okay, ये IO oblique member high कब होगा, जब आप IO operation करेंगे, out operation करेंगे, in operation करेंगे, तब ये थोड़ा change होगा, okay, so now you will do the read operation, please look at here, read कब से कब high रहेगा, read will be this point जहाँ से ये 32 से ले 32 को लेके माइक्रोप्रोसेसर से अंदर पहुंचाने तक ये रीड ऑपरेशन रहेगा, लो रहेगा। वंस 32 इज टोटल माइक्रोप्रोसेसर का अंदर आ गया तो ये रीड हाई हो जाएगा, यहाँ पे फिर ये राइट ऑपरेशन होगा। आपको ये चार की स्टेट समझ में आ गया यहाँ तक, प्लीज लुक एट इट। उसके बाद जाइए फिर एक मेमोरी रीड साइकिल, उसमें क्या होगा, यू हैव टू रीड द एड्रेस, क्या रीड करना है, रीड मुझे क्या करना है, मुझे ये जो 50 है उसको, ये 50 को लोअर एड्रेस को रीड करना है, ठीक है। तो वो किस एड्रेस पे लिखा है, F001 पे, सो हाँ तो यहाँ पे देखिएगा हाई एड्रेस F0 है, लोअर एड्रेस 01 है, ठीक है। आप केवल ये M2 मेमोरी रीड साइकिल M2 पर देखिए, M1 काम खत्म हो जाए, दूसरा मेमोरी दूसरी बार मेमोरी एसेस हो रहा है, क्या एसेस क्यों हो रहा है, क्योंकि मुझे ये जो 50 को रीड करना है, ठीक है। तो पहले साइकिल के लिए ये अगेन हाई हो जाएगा, प्लीज लुक एट हियर व्हाट इज द चेंज हियर, यहां पे अपवर्ड फेस था तो S1 S0 दोनों 1 था, यहां पे रीड हो रहा है तो S1 1 S0 0 है, दैट थिंग यू हैव टू गॉट फ्रॉम योर स्टेटस पिन हाउ दे आर चेंजिंग द स्टेटस, देन ये रीड ऑपरेशन होगा। रीड ऑपरेशन कहां से कहां तक होगा, ना ये जो T2 T3 में दो फेस दो टी स्टेट में रीड ऑपरेशन होगा, सो इट इज 50 रीड हो गया। The same thing is happening. Only thing is that in the third key state, आपको क्या read करना था? चलिए third machine cycle में क्या read करना है? F6 read करना है और उसका वो किस location पे है? F002 से है। तो यहाँ पे क्या changes होगा? Everything is same. केवल ये load address 02 हो जाएगा और ये इसके अंदर 50 था या higher order address 6 आ जाएगा। बाकी सब same हो जाएगा और कुछ change नहीं है। ये दोनों read होने के बाद write operation होगा। Write कहाँ पे होगा? किस लोकेशन पर राइट होगा भाई, डाटा ये माइक्रोप्रोसेसर एक्युमुलेटर पे डाटा कहां लोड करेगा, F6 तो पहले तो F605 को ढूंढना पड़ेगा, आपको आइडेंटिफाई वेयर दैट F605 इज, तो आपको ये F605 ढूंढने के लिए आपका एड्रेस बस में F605 लोड करना पड़ेगा, एड्रेस बस एड्रेस वाला जाके ढूंढेगा ना पहले, सो नाउ इट विल बी now it will go and find this F6, then it will be 58, then किस data को लेना है, the content of accumulator का 78 is there, okay, तो आपको समझ में आया है, okay, then you can go for another similar instruction here, LDA, LDA में क्या होगा, everything is same, last में मतलब zero होगा, लास्ट में क्या है, डाटा ये F150 से जो 56 है वो एक्युमुलेटर में जाएगा, गेटिंग माय पॉइंट, सो यू हैव टू डू अपवर्ड फेस देन दो रीड थर्ड वाला भी रीड होगा, सो इफ यू लुक एट हियर द पहले क्या हो रहा है, ये अपवर्ड फेस हुआ और ये मेमोरी रीड मेमोरी रीड, अब जब ये थर्ड वाला रीड हो रहा है देखिए एड्रेस क्या है, F150 पे जो एड्रेस है वो रीड होगा, देखिए ये क्या लिखा था F150, सो आपका एड्रेस बस यहाँ पे 150, प्लीज केयरफुली रीड दिस नोट, एवरीथिंग इज रिटन इन दिस नोट क्लियरली, एनी डाउट यू जस्ट आस्क मी, हो गया, यस यस सर। तो उसके बाद और एक इंस्ट्रक्शन है, इसके एससीए के बाद सर इन आउट भी है, नहीं इन आउट लिखा नहीं है, इन आउट क्राइटेरिया बुक में है कहीं पे भी मिल जाएगा आपको, हाँ कहीं ना इन आउट भी है यहाँ पे, प्लीज लुक एट हियर इस नोट पे भी है, ठीक है। इसमें एवरीथिंग इज सेम, ओनली द एज इट इज 8 बिट एड्रेस इज देयर, सो टू रीड द एड्रेस 1 रीड साइकिल इज रिक्वायर्ड, दैट इज माय पॉइंट, आउट इंस्ट्रक्शन, इट इज वेरी मच सिमिलर टू एसटीए, सो इफ यू लुक एट हियर इफ इट इज रिटन
So first it is upward path, then memory read, then it is I/O write. Because you are doing the write operation in I/O. So for that, it will be 1. I/O oblique ember will be 1. Because I/O operation you are doing. So आप पहले instruction में होता क्या है उसको समझिए, फिर उसके बाद ये picture को compare करिए. ठीक है? So now after that you go for this slide. मुझे अभी टाइमिंग डायग्राम मुझे इससे निकालना है. आई हैव टू फाइंड द टाइमिंग डायग्राम मूव ए कॉमा एन कॉमा ए. इसका कारण क्या बता सकते हैं? ये पीपीटी दिख रहा है नाउ द पीपीटी का अवेलेबल. यस सर. ओके सो प्लीज टेल मी दिस इंस्ट्रक्शन मूव ए एन कॉमा ए इज रिटन एट ए लोकेशन ए 000. Okay, so it is to store this or to execute this, how many machine cycle will be there, क्या होगा, कैसे होगा मुझे बताओ. Please tell me, पहले तो बताइए how many machine cycle will be there. Machine cycle का मतलब क्या है? Please listen, machine cycle का मतलब क्या है? How many times your microprocessor will access the memory to complete the execution task? How many times it will touch the memory? Please tell me. दो बार क्या होगा पहली बार क्या होगा इट विल ब्रिंग दैट अपवर्ड 77 उसके बाद उसको पता चलेगा भाई जो मेमोरी एड्रेस एचएल पेयर में है वहां पे जाके ये एक्युमुलेटर का डाटा को उस लोकेशन पर रखना है. दैट मींस वन अपवर्ड फेच अनदर मेमोरी राइट. दो ऑपरेशन होगा. प्लीज लुक एट हियर. तो एक बार अपवर्ड फेच होगा एक बार मेमोरी राइट होगा. एग्री? तो ये इंस्ट्रक्शन लिखने से पहले डेफिनेटली यू हैव टू इनिशियलाइज योर एचएल पेयर. विदाउट इनिशियलाइजिंग द एचएल पेयर यू कैन नॉट राइट दिस इंस्ट्रक्शन मूव ए एम कॉमा ए और ए कॉमा एन. ओके सो नाउ कम टू दिस पार्ट. द फर्स्ट पार्ट क्या होगा? जो ए जीरो एड्रेस है फिर 00 एड्रेस ये दोनों हो जाएगा. देन इट विल बी ये हो जाएगा अपवर्ड फेच हो गया. उसके बाद क्या होगा बताइए? उसके बाद क्या होगा? एक मेमोरी भी जिसमें आपको क्या करना है एक लोकेशन को आइडेंटिफाई करना है. किस लोकेशन को आइडेंटिफाई करना है? किस लोकेशन को एक्सेस करना है? हां एचएल पेयर. मेरे पास एचएल पेयर. ठीक है मेरे पास एक सेकंड थोड़ा क्लियर हो जाए बात. पहले ये ऑपकोड फेच हो गया 77 को आपने डिकोड कर लिया माइक्रो प्रोसेसर के अंदर लाग के. उसके बाद आपको एक मेमोरी के बजाय के डाटा स्टोर करना है जो जिस लोकेशन पे स्टोर करना होगा. व्हाट इज दिस एड्रेस? इस एड्रेस इज अवेलेबल इन एचएल पेयर. ओके दैट मींस द एड्रेस बस जो एड्रेस बस है 16 बिट इट मस्ट बी लोडेड विद द कंटेंट ऑफ एचएल पेयर. फर्स्ट एचएल पेयर का कंटेंट प्रोग्राम काउंटर पे आ जाएगा. प्रोग्राम काउंटर उस डाटा को लेके 16 बिट एड्रेस पे लोड कर देगा. ठीक है सो प्लीज लुक एट हियर. नाउ दिस थिंग इज अवेलेबल हियर. ये कंट्रोल रजिस्टर कंटेंट ऑफ रजिस्टर ए विल बी द हायर ऑर्डर एड्रेस एंड कंटेंट ऑफ एल रजिस्टर विल बी द लोअर ऑर्डर एड्रेस वेयर योर माइक्रोप्रोसेसर वांट्स टू एक्सेस वेयर द डाटा ऑफ द एक्युमुलेटर विल बी स्टोर्ड. ओके देन कंटेंट ऑफ द एक्युमुलेटर विल बी स्टोर्ड देयर. बाकी थिंग्स सेम. समझ में आया मेरी बात अभी? यस. So now this is from my side, timing diagram is complete. If you have any doubt, please tell me. From my side, I try to make you understand as much as possible about this timing diagram. You read that board, hopefully that board will be a detailed explanation is there. Hope any doubt is there, we can discuss. As that Tushar has suggested, we can have a programming class once for write some program. So we'll do whenever we will be on free on weekend days. Yes. मुझे पहले बता दीजिए या मैं दो चार प्रोग्राम रेडी रखूंगा. जो जो प्रोग्राम जनरली पूछा जाता है वो डिस्कस करूंगा. ओके नेक्स्ट इज दैट मुझे नेक्स्ट क्लास में जो कल है कल व्हाट वी विल डू दैट आई एम टेलिंग यू इज
So tomorrow what you will do, find the time required to execute any particular instruction. Please tell me if the instruction is move A comma B is written, sorry A comma B, then SCA 3545. So if I write these two instructions, that means how much time is required, please tell me. How much time is required to execute these two instructions? इसमें क्या होगा ना B का value जो है जो B का value will come to A and the A का value जो है now it will be store at 3545. Okay यही तो होगा पहला instruction में क्या होगा B का content accumulator में आ जाएगा दूसरे instruction में accumulator का content यहाँ पे चला जाएगा. Total 22 sets around because 30 sets for ST and move till 70 sets. Are you getting or not? Any doubt? Sir, MOV में खाली opcode fetch के लिए क्यों आया है? हाँ, MOV में केवल opcode fetch होगा. देखिए, MOV हाँ? ये बताइए. वो एक ही cycle में complete होता है, एक ही बार data को fetch करता है, access करता है, एक ही machine cycle में. ये बताओ, MOV A comma B, उसमें होता क्या है बताओ? What will happen here? So B का data A में जाएगा. B का data A में चला जाएगा. इसमें क्या है? इसका hex code क्या है? It is required only one location to store that. Let it is 4500 location है, जिसमें मैंने 78 लिखा. Move A comma B का instruction जो export माना है 78 मुझे याद नहीं. ठीक है 78. तो आपका microprocessor क्या करेगा? Microprocessor will read this first. मतलब fetch करेगा ये opcode इसको fetch करेगा. तो first identify the location one T state. Yes. Then another two state to bring this data inside the microprocessor. Read करने के लिए because bringing the any data from memory is minimum two state required हो गया. Once it is an opcode, definitely it is going for the decoding purpose. So one it is decoding, one T state is required. Getting my point? One it is decoded, क्या पता चलेगा भाई internal transfer है. Within the same time the content of B will move to content of A. So that means within four T state the job will complete. सर अगर मेमोरी के थ्रू होता है तो इट बिकम्स बिकॉज मेमोरी ये और एक बार रीड करना पड़ेगा भाई. लेकिन और एक है, मान लीजिए आप एक बार चेक कर लीजिएगा. तो एल एस आई एच 4500 सुन के इसमें तो बाहर से आएगा और एक इंस्ट्रक्शन है. मान लीजिए जैसे इंस्ट्रक्शन है हाँ जो भी है मान लीजिए पुश. ठीक है आप एक देख लीजिए पुश पॉप इंस्ट्रक्शन उसके लिए कितना टाइम चाहिए होता है. उसका इंस्ट्रक्शन जो है आपको 6 T state क्योंकि इसमें रजिस्टर पेयर का ट्रांसफर होता है. ठीक है जब यहाँ पे सिंगल रजिस्टर ट्रांसफर तो 80 T state में हो गया. जब रजिस्टर पेयर वाला आएगा तो ज्यादा टाइम लगेगा. सो वी आर नॉट गोइंग फॉर दैट मच. सो वी हैव टू क्लिक विद दिस. अब जितना एग्जाम्पल देखेंगे इट विल बी क्लियर हो जाएगा आपको धीरे धीरे. ठीक है सो आप कल देखिए आप लोगों को एक टास्क देता हूं. आप कल कॉल इंस्ट्रक्शन कॉल 3200 ये इंस्ट्रक्शन भेज क्या उसका कितना टाइम चाहिए और रिटर्न यही दो इंस्ट्रक्शन आप चेक करके आइए. यू जस्ट गो फॉर दिस टू इंस्ट्रक्शन. ओके you search for the this instruction and tell me what will happen. So please now we'll take the attendance.